इन्न बत्श रब्बिक लशदीद। सामईन कदर, आज हम बात करेंगे लॉस एंजल्स के आग की। अमरीकी शहर लॉस एंजल्स में तारीख की बदतरीन आग ताहाल न बुझाई जा सकी, जिसके नतीजे में 12,000 मकान और इमारतें राख के ढेर बन गए। आग की वजह से 2 लाख अफराद नकल मकानी पर मजबूर हैं, जबकि नुकसान का इब्तिदाई तखमीना तकरीबन $150 तक पहुँच गया है। लॉस एंजल्स के करीब मगरबी पहाड़ों पर भी अज़ीमुश्शान आग भड़क उठी है। उस मकाम पर उस इलाके के अमीर तरीन रुअसा के मकानात और फार्म हाउसेज हैं, जिनको खाली करने का आर्डर जारी कर दिया गया है। ये आग पिछले चंद घंटों के दौरान एकदम भड़क उठी है, जिसके वजूहात अभी तक नामालूम हैं।